हाय गाइस, हमने मार्केट से च्युइंगम लेके आया था। च्युइंगम में स्पेयरमिंट फ्लेवर वाला शेंटर फ्रेश है और इसमें अंदर से उसमें लिक्विड फील रहेगा, ठीक है। और मार्केट प्राइस इसका है ₹1 और इसका नेट वेट है 2.8 ग्राम्स। ठीक है, चलो इसको हम खोल के टेस्ट करके देखते हैं। बाहर वाला सरफेस बहुत ज़्यादा च्यू है च्युइंगम की तरह, और अंदर वाला सुपर मिंट लिक्विड से भरा हुआ है। नाइस, गुड, थोड़ा स्वीट भी है। ओवरऑल रेटिंग 3.9 आउट ऑफ 5।